तो आइए दोस्तों, अब आप लोगों को दिखाते हैं खांसी का सबसे बेहतरीन इलाज बासक पत्ता, जो बंगाली में बोला जाता है। इस पत्ते के इलाज में बहुत ही ज़्यादा असरदार रहता है। इस पत्ती के पानी में भिगा के गर्म करके उसे उबला जाता है। फिर उस पानी को पीने के बाद खांसी पूरी तरह से सही हो जाता है। इसका इलाज बहुत ही ज़्यादा असरदार रहता है, जो आप लोग को दिखाते हैं। दोस्तों, इसमें एक ही छोटा सा समस्या है कि ये बहुत ही ज़्यादा कड़वा रहता है और इसे नाक बंद कर ही पिया जा सकता है, वो भी शहद के साथ मिला के। और बट हाँ, मेरा दावा है कि इसे पीने के बाद आपका खांसी 2 दिन में सही हो जाएगा। बस आप लोग सुबह खाने से पहले एक बार पी लीजिएगा और रात को सोने से पहले। मेरा दावा है कि ये 2 दिन में ही आपका खांसी पूरी तरह से सही कर देगा। हम खुद